एक गांव में एक बहुत लालची जादूगरनी रहती थी। वह गांव वालों से उनकी सारी संपत्ति छीनकर बहुत अमीर बन गई थी। गांव के पास के जंगल में एक सोने की चिड़िया रहती थी। एक दिन जादूगरनी ने चिड़िया को देखा और उसे पकड़ने की कोशिश की। चिड़िया ने कहा कि उसे पकड़ने के बजाय वह उससे कोई भी 3 इच्छाएं पूरी करने का वरदान दे सकती है। लालची जादूगरनी ने तुरंत सोने के महल, जवाहरातों से भरी नदी और अमृता की इच्छा मांगी। चिड़िया ने उसकी तीनों इच्छाएं पूरी कर दी, लेकिन लालच से भरी होने के कारण जादूगरनी ने एक और इच्छा मांगी, जिससे चिड़िया ने उसे श्राप दिया कि वह वापस पत्थर बन जाए।